हेलो एवरीवन, फॉर ट्यूनिंग इन टू अनदर एपिसोड ऑफ बिहाइंड द कर्टन. एक छोटी सी कोशिश है जहाँ पे आई स्पीक टू द प्रोफेशनल्स ऑफ द इंडस्ट्री. ऑल दो आई डू नो यू आर लुकिंग एट द इंडिविजुअल इन द विंडो, बट हाउ एवर आई बिलीव दैट उनका जो है इंट्रोडक्शन बहुत ज़रूरी है. आई हैव समवन आई बिलीव हु इज़ एन ऑल राउंडर, एंड बाई ऑल राउंडर आई मीन दैट समवन हु इज़ एक्सपीरियंस ऑल फैक्शंस ऑफ द वर्ल्ड ऑफ मीडिया प्रोडक्शन, whether that is direction, whether that is production, writing, and even pushing the boundaries in the world of music. I think that an individual who's played an integral and critical role in programming and producing content targeted to the youth of the nation, and growing the viewers' audience nationwide. और बहुत रिस्क भी लिया है विद कॉन्टेंट टेलीविजन, पेविंग वे एज अ लॉन्च पैड फॉर मेनी इंडिविजुअल्स हु बिकम टॉप सेलिब्रिटीज टुडे, बिलीव इट और नॉट. और देन इवेंचुअली एक नैरेटिव साइड ऑफ पाकिस्तानी सीरियल्स के साथ भी इन्होंने अपना एक बहुत अच्छा जर्नी ही इज एम्बार्क्ड ऑन इट विद द वेरी लेटेस्ट एंड सोशली रेलिवेंट दामसा. ही इज ऑल्सो अ पाकिस्तानी फिल्म मेकर हु एंड विद हिज काउंटलेस हिट्स विच हैज रूल्ड द बॉक्स ऑफिस विद पॉजिटिव नंबर्स, फिल्म्स विच इंक्लूड कराची से लाहौर, लाहौर से आगे, and the very distant colorful film Chalawa. He's also working on a brand new film. I don't know many details about it, lekin ho sakta hai koshish karenge hum uske bare mein thodi baat cheet kare aaj. And also another accomplishment, sorry Wajahat, main thoda time le raha hu, but you know, and also another accomplishment, first ever web series inaya, which not only was just talked around but produced and also streamed on a digital platform on Eros Now. Yes, I am only talking about the one and only Wajahat Rauf, who is present now in the flesh. Lekin uske alawa ek choti si aur bhi cheez hai Wajahat ke bare mein bata dun ki he is also just not working for the public as a media figure. He is also an active voice when it comes to discussing and participating in fundamental growth of the media fraternity. Active member of the associations with that have to focus on the positive growth of film and television combined. He is also making us laugh with his very very popular alias known as the voiceover man. So yes, ladies and gentlemen, I have Wajahat Rauf and I will not take much time. Wajahat, kaise hain aap? Theek thaak hain? Very good, theek thaak. Yeah, thanks for the lovely intro. Itni tareef shayad kisi ne nahi ki ho. In fact, aapne voiceover man ka naam liya na, yaar log piche pad gaye. So ye this was a refreshing change jo aap baatein kar rahe the. Log apni videos bana ke bhej rahe hain ki isko band karaya jaye aur ye kare aur hamare bachche kharab ho rahe hain. और ये हो रहा है तो वो काफी आई थिंक व्हाट हैपेंड वाज आई डू इट फॉर यूट्यूब, तो वही लोग आते हैं यूट्यूब देखने उस चैनल पे जिनको ये वाला ह्यूमर पसंद है या ये वाली सेंसिबिलिटी. अब वो टिकटॉक पे लोगों ने अपलोड करके और व्हाट्सएप पे एक दूसरे को डाउनलोड कर फॉरवर्डेड मैसेजेस भेज रहे हैं, तो वो इज रीचिंग द आम मास आल्सो, पीपल हु मे बी डोंट अप्रिशिएट दिस सॉर्ट ऑफ ह्यूमर. तो मैंने देखा आज भी एक वीडियो लगाया हुआ था, बड़ा गुस्से में थे ये साहब, बहुत गुस्से में थे. उन्होंने कहा मैंने एक देखा फिर मैंने उसके बाद सारे देखे और ये हुआ, तो मैं कह रहा हूँ भाईजान आप सारे ना देखते ना, अगर आपको पहला पसंद नहीं आया तो देखने भी है सारे, फिर उसके ऊपर वीडियो भी बनानी है, चले जिसकी जो मर्जी जो है ना, अपनी अपनी ये आई थिंक ब्राउजर हिस्ट्री नहीं देखते कि ये लोग क्या क्या देखते रहते हैं सारा वक्त, कुछ देखेंगे नहीं पढ़ बट देखें हर किसी, आई थिंक इट्स अ गुड पॉजिटिव एडिशन. और मेरे ख्याल से ह्यूमर और जो है सैटायर जो है वो it sometimes takes time, I guess with being a filmmaker aapko andaaza hoga, but Wajahat, I'll start it off. I mean you've seen a bit of, you know, the entertainment industry grow. You are an active part of the entertainment industry as well. Hum jo hain ek growth ki taraf ja rahe hain, hum grow ho chuke hain ya hum backward ja rahe hain? I'll be very honest with you and you can be completely honest with me too right now. Maine aapke sare Facebook post padhe hain lambe एंड तक तो मुझे पता है कि ये लोडेड क्वेश्चन है और जो आंसर आप सुनना चाह रहे हैं वो मैं देखिए मैं सच ही बोलता हूँ, कोशिश करता हूँ कि मैं उसके शुगर कोट ना करूँ चीजों को. स्टार्ट हुई थी 2000 लेट्स से, मेरे लिए तो खुदा के लिए भी शुरू हुई थी 2006-07 में, बट लेट्स से कंटेम्प्रेरी सिनेमा ये नामालूम अफराद और इनसे अखबार वगैरह 2013 में आई थी. माई फिल्म केम आउट 2015 कराची से लाहौर. उस वक्त एक बड़ा अप ग्राफ था, बिल्कुल जो है ऊपर की तरफ जा रहा था एंड द नंबर्स शोड फॉर इट. The numbers proved it because last हमने 2018 में 5.6 billion किया है box office ने. I think it's coming from 2 billion, 3 billion to 4 billion. तो जब box office के numbers don't lie, जब एक चीज ऊपर की तरफ जा रही है, आप फिल्मों को अच्छा कहें या बुरा कहें, लोग देखने ज्यादा जा रहे हैं सिनेमा को. That's the only for commercial cinema, that's the only indication कि people are going spending 800, 600 rupees to watch your film, which means it's a positive trend. अच्छा बीच में फिर क्या हुआ, एंड मैं खुल के बोलूंगा, वैसे भी ये यूट्यूब है और पॉडकास्ट है आपका,
इंडियन फिल्म्स बंद होने से एक झटका इमीडिएटली पड़ता है, तो वो है। जो फ्लॉक फ्लॉक करते हैं ना लोग, सिनेमा जाते हैं लाखों लोग, वो एक दफा रुक जाते हैं, और स्पेशली अगर बड़ी पाकिस्तानी मूवी भी ना आई हो उस दौरान, वो कहते हैं यार आप कोई नई जब आएगी ना, जब ही जाएंगे, जब ईद पे चले जाएंगे लेट्स से, या कोई बड़ी मूवी आती है, तो उससे एक हिट जरूर मिला है सिनेमा को। Okay. फिर क्या हुआ कि 2016-17 में अबाउट 28 मूवीज पे पहुंच गया था ये काउंट हमारा, अब वो कम होता होना शुरू हो गया, इंडियन मूवीज बंद थी, पाकिस्तानी फ्लॉप्स भी हुई कहना नहीं चाहिए, लेकिन यह है कि अब हुई तो क्या कर सकते हैं, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लोगों का शेयर हो गया कि बिकॉज आई स्टिल थिंक द टिकट इज टू एक्सपेंसिव, अब वो कहते हैं 800 की टिकट जब मूवी देखने हमने जाना है ना, तो इट बेटर बी एंटरटेनिंग। एब्सोल्युटली। और वो एक दफा दो दफा देखे, तीसरी मूवी वो जाके नहीं देखते फिर कि यार बड़ा पैसा जाया किया, बड़ा टाइम जाया किया, हम कराची जाके डिनर कर लेते हैं, हम लाहौर में जाके बैठ जाते हैं इस चक्कर में, तो बिट ऑफ अ डाउनवर्ड ट्रेंड, बट सम पॉजिटिव न्यूज, ये साल बहुत अच्छा होना था, इस साल आपको मेरे से ज्यादा पता है जो रिलीजेस लाइन अप थी, अबाउट 25 मूवी, उसमें कोई बड़ी जायंट मूवीज हैवी वेट्स भी इन्वॉल्व थे, और जो सुनने में भी आ रहा था ना, तो लग रहा था कि ये साल वापस उठेगा, बट कोरोना जिंदाबाद, उसने बट वो सब पे ही आया, हमारे पे तो नहीं आया, बट आई थिंक ये वाला फोटोकॉपी हो जाएगा ईयर नेक्स्ट ईयर पे, व्हाटएवर नीडेड टू बी हैपन नीडेड टू हैपन इन 2020 विल नाउ हैपन इन 2021, ये सारी फिल्म अगले साल चली जाएंगी। सही है, तो सो योर पॉइंट भी दैट पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री जो है वो एक ग्रोथ के स्पाइक पे चल रही थी, और आई डू अग्री विथ यू कि हमारी हमारे फिल्म मेकर्स जो मैदान में आ रहे हैं, हमारे हर साल एक इंक्रीमेंट था। एंड व्हाट अबाउट द पाकिस्तान टेलीविजन इंडस्ट्री, यू आर ऑल्सो प्लेइंग अ वेरी क्रूशियल रोल इन दैट, उस पर भी हम काफी अच्छी ग्रोथ पे जा रहे हैं। टेलीविजन को कोई नहीं छेड़ सकता, कोई नहीं छेड़ सकता उसको, कोई बर्बाद नहीं कर सकता वो, एक तो देखो फ्री मीडियम में अगेन 800 रुपीज ऑफ टिकट इन सिनेमा, एक फ्री मीडियम को आप कभी कंपेयर नहीं कर सकते विद इन अनदर, बट अगर आप इन आइसोलेशन टीवी की बात करें तो आई थिंक अच्छे अभी भी 2-4-5 बड़े बहुत बड़े ड्रामे आते हैं हर साल, और जो लेट्स से ए प्लस नहीं भी होते, ए भी होते हैं, वो भी काफी कुछ अपने जो है ना क्राउड अपना ऑडियंस ढूंढ लेते हैं, तो टीवी आई थिंक इज सेट, आई थिंक टीवी को सेट बैक नहीं मिला, एडवर्टाइजिंग कभी ऊपर नीचे चली जाती है हालात के हिसाब से, इकॉनमी खराब थी, नई गवर्नमेंट आई, ये सब हुआ तो वो गवर्नमेंट स्पेंडिंग कम हो गई, फिर नॉर्मल एडवर्टाइजर्स ने अपना कट स्लैश किए बजट्स, तो टीवी को वहां से हिट मिली है, बट नथिंग दैट अ नॉर्मल ऑडियंस मेंबर वुड नोटिस, उसको नहीं पता अंदर खाने क्या हो रहा है, अंदर खाने ऐड कितने का हुआ और कैट कितने का हुआ और क्या हुआ, उसको ड्रामे से मतलब है, आप मेरे पास तो मुंह दिखाएं, आप अलिफ दिखाएं तो वो देखेगा बैठ के, आई थिंक ड्रामा इज स्टेबल, अभी भी जो आगे बन रहे हैं जो सुनने में आ रहे हैं स्क्रिप्ट, वी हैव प्रीटी गुड राइटर्स एंड वेरी गुड डायरेक्टर्स, तो आई थिंक टीवी सेट सिनेमा ट्रिकी एरिया है, सिनेमा ट्रिकी एरिया है, सिनेमा में मैं अगेन आई विल टॉक टू यू मोर अबाउट सिनेमा, बट ये है कि मूवीज ईद और बकरीद पे ही आती है, लेट्स से 70% मूवीज पाकिस्तान की जो है वो ईद बकरीद पे आती है, बाकी सारा साल खाली होता है। सही मैं बात कर रहा कि सिनेमा गोइंग ऑडियंस का एक कल्चर डेवलप होता है कि यार वीकेंड आ रहा है क्या करना है, मूवी चल के देखते हैं, अगर आप मूवीज देंगे नहीं, इंडियन बंद है और पाकिस्तानी आ रही नहीं है, तो वो सिनेमा नहीं जाएगा, 6-6 महीने तक सिनेमा नहीं जाएगा, वो कह के मैं ईद का वेट करूंगा, उसके आसपास मूवीज आएंगी, तो हमें स्प्रेड ओवर करना है, उसी दिन मैं किसी से बात कर रहा था कि हम एक एक एक, एक सीजन और बना लें दिसंबर में, ईद बकरा ईद तो है ही, उनको इंसेंटिव दे दें कुछ प्रोड्यूसर्स को कि यार आप करेंगे तो आपको हम 58 के बजाय 50% दे देंगे, या हम डिस्काउंटेड टिकट दे देंगे स्टूडेंट्स के लिए, मैटने शोज के लिए, तो सम फॉर्म ऑफ एन एक्सरसाइज, जिसमें एक तीसरा सीजन भी बन जाए दिसंबर का, इस तरह एक स्प्रिंग का टाइम होता है, स्टूडेंट्स भी ऑफ होते हैं, मार्च में एक और फेस्टिवल जी पाकिस्तानी फिल्म फेस्टिवल है और लोग आए और देखे, तो वी नीड टू यू नो रिलीज अवर फिल्म्स अकॉर्डिंगली ताकि पूरा साल लोगों को देखने को मिले। तो ये जो द स्ट्रेटजी दैट यू टॉकिंग अबाउट इज इट कमिंग इन प्लेस, इज इट वर्किंग ऑन इट कि हम कोई थर्ड सीजन पैदा करेंगे, या हम लोग फिल्म मेकर्स लड़ते रहेंगे कि यार इसकी फिल्म क्यों आ रही है छोटी ईद पे बड़ी ईद पे, यार ये बगैर बता के आपने फिल्म अनाउंस कर दी, एंड यू नो आई मीन ये सिनेमा एग्जीबिटर्स जो है उनको भी साथ देना पड़ेगा, बिकॉज कॉल तो उनकी है ना, इफ दे आर विलिंग टू यू नो अनाउंस सम पैकेजेस जो जो अट्रैक्टिव हो लोगों के लिए आके वो देखे, अगर वो भी मान जाते हैं, और हमारी अगेन you've been sitting in the association and you know what all happens, तो वो थोड़ा सा मुश्किल होता है आगे ले जाके और उसको एक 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 होलिस्टिक लेवल पे जाके अप्रूवल्स लेना और सारी चीजें कराना, बट एटलीस्ट यू नो फुट इन द डोर, एटलीस्ट बात तो शुरू हो गई इस चीज की, और ये साल तो हमारे लिए बड़ा बुरा गया है हम सब के लिए, हमारी आधी आधी फिल्में रुकी आपको जिस तरह पता है, तो आई थिंक विल बी लुकिंग एट दिसंबर, इस साल बन गया दिसंबर तो वो हर साल बनेगा, फिर एक सीजन बन जाएगा और अच्छा।
And हमारी जो फिल्म बॉडी है, आई मीन ऑफ कोर्स वी हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ रिस्पेक्टेड पीपल इन दिस. कुछ फिल्में हमारी शिकार भी हो जाती हैं फॉर नॉट बीइंग रिलीज्ड. आई मीन वेरी रिसेंट एक फिल्म जो थी वो इट बिकेम अ टारगेट ऑफ अ फैक्शन एंड स्टफ. उसमें हमारी एसोसिएशन क्या रोल प्ले करती है, यू नो, टू समहाउ नॉट लेट फिल्म एंड एंटरटेनमेंट बिकम यू नो पार्ट ऑफ सेंसर मीडिया या यू नो दिस बैनिंग कल्चर. डू यू थिंक वी आर डूइंग समथिंग अबाउट इट और वी डू नॉट वॉन्ट टू गेट इन्वॉल्व इन दिस टाइप ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स एंड यू नो आर्ग्यूमेंट्स. फिल्म पॉलिसी आने वाली थी बिल्कुल प्री करोना, बिल्कुल आने रिलीज होने वाली थी कि वो रुक गया फिर. बट उसमें एक नंबर वन चीज ये थी कि हमारे 3 सेंसर होते हैं, आपको पता है, कराची, पंजाब, इस्लामाबाद, वो एक हो जाएगा. तो एटलीस्ट लाइकलीहुड ज्यादा ये है कि अब एक ही बॉडी से आपने डील करना है, 3-3 बॉडियों से डील नहीं करना. तो 3 के बजाय जब एक से करना है तो शायद उनको कन्विंस करने का भी आपका लाइकलीहुड बढ़ जाता है कि आप उनके साथ बैठ के बताएं कि अच्छा इसमें से क्या, इसमें से दुनिया भर में ऐसा होता है कि कुछ अगर चीजें सेंसिटिव हो जाती हैं तो कुछ पार्ट्स कट जाते हैं, वो आप एडिट आउट कर लें और आप फिल्म को रिलीज होने दें, रोके ना इसको. कोई भी अगर ऐसी कल्चरली ऑफेंसिव या रिलीजियसली ऑफेंसिव चीज आपको लग रही है तो वो पार्ट टोन डाउन करवा दें, एडिट आउट करवा दें. आप स्ट्रेट आउट बैन ना करें चीजों को. एक इंसान ने एक साल गाया, मूवी बनाई है, उसने थोड़ा सा यू नो दलेरी दिखाई है, एक ऐसे टॉपिक टच किया है जो हर बंदा हिम्मत नहीं करता. हम तो कमर्शियल शादी ब्याह की फिल्म बनाते हैं, सेफ होती हैं वो, पर किसी हिम्मत की है तो डिस्करेज ना करे उसको. वो कहेगा अच्छा ठीक है, मैं जिंदगी भर नहीं बनाऊंगा फिल्म, उसके बाद बैठ जाए एक अच्छा फिल्म मेकर, आगे 5-6 फिल्म मेकर जाए कुल मिला के, उसमें से एक और चला जाएगा, दिल टूट जाएगा उसका. तो ऐसे ना एक्सट्रीमिस्ट बिहेवियर ना करें. लेकिन वो एक्सट्रीमिस्ट बिहेवियर आ जाता है बिकॉज वी आफ्टर ऑल वी डू हैव दोस फैक्शंस. हम ट्राई कर रहे हैं, वी डू नॉट बिकम टारगेट ऑफ दैट. सो हमारी जो पाकिस्तान फिल्म प्रोड्यूसर एसोसिएशन है, यू आर वेरी एक्टिव पार्ट ऑफ इट एंड दे आर कमिंग अप विद फिल्म पॉलिसीज व्हिच ऑब्वियसली टू टॉक टू द गवर्नमेंट. वेन एवर देर इज अ न्यू गवर्नमेंट इन टाउन, देर इज अ न्यू गवर्नमेंट इन पावर, वी हैव अ न्यू रिप्रेजेंटेटिव डीलिंग एंड वी हैव टू स्पीक टू दैम एंड यू हैव बीन अ वेरी वोकल पार्ट इन स्पीकिंग टू पीपल. आप एक ग्रुप बनाते हैं, आप लोगों से बात करते हैं, आप एक यू नो एक पॉलिसी बनाते हैं एंड ऑल ऑफ अ सडन दिस एंटायर गवर्नमेंट गोज अवे. क्या ये प्रोसेस वापस चेंज हो जाता है? डू वी गो बैक टू यू नो स्क्वायर वन एंड वी हैव टू स्टार्ट अगेन? हाँ, वी डू एक्चुअली, यू आर एग्जैक्टली राइट, बिल्कुल सही कह रहे हो. यही होता है कि वो पहले इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर जो थी उनको पूरा हमने 3-4 मीटिंग्स की और उनको समझाया कि क्या प्रॉब्लम्स हैं, उनके सोल्यूशंस भी क्या है. फिर वो चली गई, फिर दूसरे साहब आए, उनको समझाया, वो उन्होंने कहा मैं करके रहूँगा अगले 2 हफ्ते में, वो चले गए. अब फिर तीसरी आई थी खातून, उनको उनके साथ मिले हम गवर्नमेंट में, मैंने कल सुना है वो भी चली गई हैं. तो अब हमें वापस, हाँ, तो मे बी नॉट फ्रॉम स्क्रैच, नॉट फ्रॉम जीरो, बट एटलीस्ट यू नो 10-15% से वापस शुरू करना पड़ेगा. फिर एक्चुअली जो कन्विंसिंग रिक्वायर्ड है अगले बंदे को, आपने जो पीपल इन पावर उनको समझाना है कि देखिए ये कुछ गलत है और इस वजह से फिल्म इंडस्ट्री मर जाएगी. अभी तो शुरू हुई है और अगर और हम सॉल्यूशंस भी लाए हैं, सिर्फ कंप्लेन करने रोने नहीं आए, हम सॉल्यूशंस भी लेके आए हैं कि ये अगर टॉप 5 पॉइंट्स भी आप अग्री करवा लें तो हमारी फ्लरिश हो जाएगी, 20-50 मूवीज बननी शुरू हो जाएंगी, 50-100 बनेंगी. और जब देखो फ्रीक्वेंसी मैटर्स, इफ यू हैव 100 फिल्म्स कमिंग आउट इन 1 ईयर तो लाइकलीहुड है कि उतना ज्यादा ऑप्शन मिलेंगे लोगों को और हर किस्म के जॉनर को मिलेगा. अभी आप क्या करते हैं, यही कॉमेडीज और ये शादी ब्याह की मूवीज चल जाती हैं, जो थोड़ा सा अटेम्प्ट करता है कुछ थ्रिलर बनाने की या थोड़ा ऑफ बीट. लाल कबूतर, आई सॉ, आई लव दैट मूवी, पर अगेन उसका बॉक्स ऑफिस वो नहीं हुआ जो उसका होना चाहिए था. इस तरह और भी लोगों ने अटेम्प्ट किया, बड़ी अच्छी मूवीज बनाई है, बट अब डर के मारे वो नहीं बनाएंगे. वो कहेंगे नहीं भाई, ये करोड़ों रुपए का नुकसान किसी को पसंद नहीं आता, चाहे इन्वेस्टर हो चाहे आपके अपने पैसे हो. वो कहेगा मैं भी वही बनाता हूँ, लड़का लड़की से प्यार करता है, बाप बीच में आ जाता है और एंड में बिग क्लाइमेक्स, अच्छा गाना दो और 15-20 करोड़ का बिजनेस करो और चलो अगली बनाओ. तो इस तरह होगा क्या कि वी विल नेवर यू नो रियली अडॉप्ट और विल नेवर री इन्वेंट, या वो एवोल्यूशन नहीं आएगी फिल्म के अंदर, बिकॉज डर बड़ा रहेगा कि ये थोड़ी सी आप ऑफ बीट चीज पे बनाओ फिल्म तो वो लोग उसको इतना अप्रिशिएट नहीं करते, उतना लोग डिस्ट्रीब्यूटर ऐसी डील्स नहीं देते, चैनल उतना मार्केट नहीं करते, प्रमोट नहीं करते. वो कहते हैं अच्छा आर्ट हाउस फिल्म है. अब जमाना राफे गया आर्ट हाउस फिल्म और कमर्शियल सिनेमा का, जो आयुष्मान खुराना की जो जॉनर की मूवीज है सारी, इसको आर्ट हाउस कहा जाता था 10 साल पहले, अब वो मेन स्ट्रीम से ज्यादा बिजनेस कर रही होती है. तो इट्स बहुत लोगों ने कहा है इट्स अ डिफरेंस बिटवीन अ गुड और बैड फिल्म, आर्ट हाउस सिनेमा तो कुछ नहीं होता मेरे नजदीक. हाँ, एक ऐसा जॉनर जो कि इंटेंशनली बनाया ही नहीं गया कि कभी सिनेमा में लगना चाहिए, वो शायद फेस्टिवल में जाने के लिए मूवी, उसको शायद आप कह सकें कि आर्ट ऑफ सिनेमा है, बट वट एवर इज एग्जिबिटेड इन सिनेमा एंड पीपल आर कमिंग एंड बाइंग टिकट्स फॉर इट, तो वो तो कमर्शियल सिनेमा. राइट,
So basically, a business model jo hai, wo bahut zaruri hai for filmmakers to go in and, you know, to adapt to it. And obviously, aap beshak apne shauk zarur pura karo, lekin at the extent ki it becomes a recovery model for all filmmakers. And you are right, kids, it's becoming tough for filmmakers to come back. Lekin is acha thoda sa ye hai ki you have been very open and very careful when it comes to criticism of films. And, you know, you're very vocal when it comes to defending films as well. Do you think that we have a very professional, you know, a lobby hamare paas critics ki hai jo isko sahi tarah se weigh karta hai, measure karta hai, or are they out there to 100% hurt this system first, then to somehow manage it? This is a very interesting subject. Aur mujhe to acha hai, mera personal khayal hai, obviously I might be wrong. Dekh, koi naya phenomena aata hai, as a film hamare liye relatively nahi hai, because matlab new age cinema, जब कोई नई चीज आती है ना, एक दफा लोग उसके पीछे जरूर पड़ते हैं कि यार ये तो वेस्ट विल वाले दुल्हनिया है, ये तो तार नजर आ रही थी इसके अंदर, इसमें ये गड़बड़ थी, ये गाना यहाँ कैसे आ गया, ये डेजर्ट में कैसे चले गए लोग, ये हर किस्म के सवाल आते हैं. सो दैट ये जो भी राइटर्स हैं, ब्लॉगर्स हैं या जर्नलिस्ट हैं, एक दफा वो एक सुर्खी लगाते हैं अच्छी जबरदस्त किस्म की, ताकि लोग पढ़ते भी तो है ना, लोग फिर पढ़ते भी हैं. जब एक बहुत अच्छी मूवी थी, चले थे साथ, मुझे बड़ी अच्छी लगी वो, उसका लिखा हुआ था क्या, ब्यूटीफुली बैड फिल्म, ये कैप्शन था. अब जब ऐसा लिखोगे ना, तो आपका दिल तो करेगा मैं पढ़ू तो सही कि ऐसा क्या बुरा था इसमें. ठीक, आपने भी, मैंने देखी नहीं थी वो फिल्म, मैंने देखी नहीं थी, मैंने कहा मैं पढ़ू तो सही, क्योंकि आपने अट्रैक्ट कर लिया उस हेडलाइन से. तो ये है कि नई जो भी चीज होगी उसकी थोड़ी बहुत तनकीद और क्रिटिकल एनालिसिस ज्यादा होगा. वन सेकंड चीज ये है कि बहुत सारी पब्लिकेशन का मैंने देखा कि फर्स्ट रिव्यू हमेशा बुरा लिखते हैं और फिर एक सेकंड दूसरा राइटर आता है उनकी पब्लिकेशन से. ऐसा ही है, जो तारीख बांध रहा होता है, तो आप कहते हैं यार मेकअप योर माइंड, एडिटोरियल पॉलिसी भी तो कोई चीज होती है ना, आपको अच्छी लगी है कि नहीं लगी, आप एक तरफ के रह जाए. तो यह है कि हाँ, आई एग्री कि जरूरत से ज्यादा क्रिटिकल एनालिसिस हो रहा है. मैं देखिए हमेशा एग्जाम्पल देता हूँ, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा ये बात, कि जब हैंगओवर में वो जो शेर है वो सीजर्स पैलेस में रूम के अंदर चला जाता है, ठीक है, और कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं था लिफ्ट के पास, कोई की कार्ड नहीं थे, कुछ नहीं था, 24 आवर्स वो चलता है होटल वेगस में, तुम्हें पता है सारा सीन, और वहां कोई क्वेश्चन करेगा कि ये शेर कैसे पहुंचा, या फास्ट एंड द फ्यूरियस में एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग में जब गाड़ी उड़ के जाती है कुछ नहीं होता, या इवन बेस्ड ऑन अ ट्रू स्टोरी द रेवेनेंट में, बेस्ड ऑन अ ट्रू स्टोरी है वो, -30 डिग्रीज -40 डिग्रीज में जख्मी हालत में रिकवर भी हो जाता है और वो अपने दुश्मन से इंतकाम भी लेता है, लेकिन आप कहते हैं वाह ब्रावो ऑस्कर विनिंग मटेरियल. तो आपने अगर कीड़ा निकालना है तो आप ऑस्कर विनिंग फिल्म में भी निकाल लेंगे कि यार ये कैसा ऐसा है भाई, वहां तो विंटर होता तो वहां तो लाइट नजर ही नहीं आती, सूरज ही नहीं होता, तो इतना क्लियर शिकले कैसे नजर आ रही है. आप दुनिया का कोई भी आर्ग्यूमेंट लेके आ सकते हैं इफ यू वॉन्ट टू क्रिटिसाइज. तो अभी मैं ये नहीं कह रहा क्रिटिसाइज ना करें, आपको बुरी लगी, आपके हमें बहुत बुरी लगी ये फिल्म, ठीक है. जब आप कहते हैं ना कि प्लीज डोंट वेस्ट योर मनी और आप डोंट वेस्ट योर टाइम बिकॉज वी डिड, ये काफी वो है, ब्रूटल वो है. मैं आपको पता है वैसे तो जवाब नहीं देता ना, स्टेटसेस लगाता हूँ बहुत बड़े बड़े ये वो करके, बट एक चीज जरूर लिखता हूँ हमेशा कि इट इज द ऑडियंसेस दैट डिसाइड द सक्सेस और फेलियर ऑफ अ मूवी, नॉट क्रिटिक्स और ब्लॉगर्स. और ये वर्ल्ड वाइड प्रूवन चीज है, जितने बुरे आर्टिकल्स आ जाए, मेरी लास्ट फिल्म की मैं आपको खुद बताता हूँ, 70% आर्टिकल्स नेगेटिव है छलावा के ऊपर, 70%. आप अभी गूगल करें आपको 70% होंगे. और आप बॉक्स ऑफिस देखें मूवी का, तो क्या ये एक शटअप कॉल नहीं है, क्या ये एक डेफिनेटिव सी बात नहीं है कि अगर जो लोग देखना चाहते हैं वो इतने ज्यादा पैसे खर्च करके करोड़ों का बिजनेस दे रहे हो जाके देख रहे हैं, लेकिन आप 5 लोगों को पसंद नहीं आ रही हो, तो चलो कोई बात नहीं, आप भी बोल लेंगे, वो भी देख लें. इट शुड बी अ टू वे स्ट्रीट. आपने अगर एक ओपिनियन दी, एक सवाल पूछा है कि गाना कैसे आ गया जंगल के बीच में, तो आप मेरा जवाब भी सुने कि गाना ऐसे आ गया क्योंकि वो लोग जंगल में थे. सिंपल जवाब है इसका, उनकी गाड़ी खराब हुई, लड़की ने कहा कि मैं कैंपिंग करती हूँ, मेरे पास टेंट है, और वो जंगल में पहुंचे, हैंस गाना हो गया. इसका एक जवाब भी है ना. सही. जवाब भी ले ले कभी कभार. आई लव टू हैव यू नो अ राउंड टेबल सेशन जिसमें राइटर्स भी हो, जर्नलिस्ट भी हो, आप भी हो, मैं भी हूँ, ताकि जो सवाल है या जो वन साइडेड तकनीकी है उनके जवाब भी सुन लेना. बिल्कुल ठीक है.
नहीं, एब्सोल्युटली वो होना चाहिए, बट देन अगेन दे ऑल्सो हैव टू जस्टिफाई यू नो देयर देयर प्रेजेंस देयर ऑल्सो एवरीवन्स ऑन अ पेरोल, तो कुछ ना कुछ तो लिखना बहुत जरूरी है कि यार हमें टारगेट करना है. बिकॉज वो बड़ी हैरत इस बात पे होती है कि वो लगाते, फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने लाल कबूतर की बात की, टाइटल वो लाल कबूतर का लगाएंगे, बोलेंगे हॉरिबल ईयर फॉर पाकिस्तानी सिनेमा. अब लोग देखते हैं कि यार ये कोई बुरी फिल्म आई है, और हालांकि वो बैड फिल्म, इज अ गुड फिल्म. अच्छा, बीइंग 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 अ प्रोड्यूसर, बीइंग अ डायरेक्टर, यू नो डूइंग सो मेनी थिंग्स, यू एक बड़ा यू कैन बी कंप्लीटली डिप्लोमेटिक अबाउट इट नॉट, आर हमारे पास क्या प्रोफेशनल एनवायरनमेंट है एक हमारे मीडिया इंडस्ट्री के अंदर, कि आर वी गोइंग टुवर्ड्स दैट, और आर वी स्टिल वर्किंग ऑन इट, और आर वी ट्राइंग टू बी लाइक दैट, या कुछ ऐसे लोग हैं सिस्टम के अंदर जो शायद उनको ट्वीक करने की जरूरत है, एंड वी माइट स्ट्रीमलाइन द प्रोसेस. प्रोफेशनलिज्म तो है, मुझे लगता है कि जो आपकी टीम है, आर्ट टीम है, या आपकी डीपी है, कैमरा टीम है, या इवन आपके जो मार्केटिंग कर रहे हैं लोग, पीआर एजेंसीज हैं, आई थिंक वो अपने काम में बड़ी तेज हैं सब लोग. आई हैव नो कंप्लेंट्स और नो ओवर देयर. टीवी मीडिया पार्टनर्स आते हैं, वो बहुत अच्छा प्रमोट करते हैं, और ऑन सेट भी आप देखिए, वो जो 100 125 बंदे का क्रू होता है, वो अपने काम में बड़े एफिशिएंट होते हैं. मुझे लगता है जो ड्रामे में थोड़ा सा ढीले भी हो जाते हैं, वो यहाँ कहते हैं कि नहीं यार, फिल्म का शॉट ले रहे हैं तो जरा सीरियस हो जाओ यार, पुल अप योर सॉक्स एंड स्लीव्स. तो मुझे लगता है ये प्रोफेशनलिज्म तो है. जो नहीं है वो डायनामिक्स है, जो बिजनेस मॉडल की हमने बात की थोड़ी देर पहले, वो हेवायर है बिल्कुल. वो कुछ किस परसेंटेज मिलेगी, कौन कितने पैसे काट लेगा, कौन से क्या टैक्सेस हैं, किसको क्या मिलना है, कुछ नहीं इन प्लेस जो है ना. यू हैव टू बी वेरी वेरी स्मार्ट अबाउट इट. आप लाए तो स्पॉन्सर पकड़े, मुंह पे आइसक्रीमें मले अपनी फिल्म में, जिस तरह मैंने की थी. ओनली वे टू सर्वाइव. आप तनकीद तो बड़ा आसान है कि यार ये कैसे हो गया, नहीं हो गया. अब पहली फिल्म में आपकी, आपको कोई पता नहीं कोई देखने आएगा नहीं आएगा, सिनेमा स्क्रीन सिर्फ 89 स्क्रीन थी. हाउ कैन यू से नो इफ समबडी स्पेंडिंग मनी, और कह रहे हैं यार थोड़ी सी आइसक्रीम कान में डाल देना, या थोड़ी सी पेप्सी अपने गिरबान में डाल देना, दो ना लेना पेप्सी से, तो आप यू कांट से नो. क्या आर्टिस्टिक लाइसेंस, आप मतलब भूखा मरना बेहतर है क्या उससे, कि नहीं, आर्टिस्टिक फ्रीडम वो मेरा वो है, मैं नहीं लाने दूंगा कोक पेप्सी शेप्सी, लेकिन मैं घर भेज दूंगा और रोड पे आ जाऊंगा फिल्म की खातिर. आप ठीक है, हम पैशनेट लोग हैं, जाले हैं, बट इतने भी पैशनेट नहीं है यार. तो ये नहीं है है कि इस तरीके, दिस इज द वे वी गेट टू मेक फिल्म, कि थोड़ा सा यहाँ से लिया, थोड़ा सा यहाँ से लिया, थोड़ा अपनी सेविंग जमा पूंजी जमा कर करके, 2-2 लाख जमा कर करके आपने फिल्म बनाई, और 1 साल लगाया पूरा उसके ऊपर लगाया, और द ब्यूटीफुल. आई हैव बीन वेरी वेरी लकी कि तीनों फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस बड़ा अच्छा दिया. बट यह है कि एक ऑन द फ्लिप साइड, खुदा जिसकी नहीं अच्छा बॉक्स ऑफिस आया, वो ऐसे भी सोच सकता है कि ये सब कुछ मैंने क्यों किया, गालियां खाने के लिए और ऐसी हेडलाइंस पढ़ने के लिए अपने बारे में. तो दिल तोड़ना बड़ा आसान है, मैं कह रहा हूँ. हम तो लगे रहे ऑन माई फोर्थ फिल्म, माशाल्लाह वो भी आधी हो गई है, हाफ इज डन. बट यह है कि लगे रहेंगे, और अब नहीं फर्क पड़ता मुझे. पहली फिल्म में फर्क पड़ा था मुझे, फर्स्ट टाइम राउंड था ना, मैंने भी कि यार हमने अपनी तरफ से तो बड़ा एफर्ट किया, लोग सिनेमा में हंस रहे हैं, लाहौर कराची इवन एलए हमारा प्रीमियर हुआ था, तो यार हंस रहे हैं, तो दे मस्ट बी समथिंग राइट विद इट. और फिर तनकीद आदि लगा था पहली दफा, बट अब जरा डीट हो गया हूं मैं, जब से वॉइस ओवर मैन बना हूं मैं बहुत डीट हो गया हूं. नहीं, आई थिंक बिकॉज वो नजर आता है कि यू नो यू डोंट केयर एंड यू एक्चुअली कीप ऑन डूइंग योर वर्क, एंड दैट इज द बेस्ट पार्ट. अच्छा, फोर्थ फिल्म आपकी जो आ रही है, सॉरी गो अहेड, बोले क्या बोले, नहीं मैं कह रहा था सेम हैपेंड विद द वेब सीरीज, वो आई रिमेम्बर उधर भी यही हुआ था. वो देखी नहीं किसी ने, क्योंकि रॉस पे जाके सब्सक्राइब करना पड़ता है आपको, उन्हें एक एपिसोड यूट्यूब पे डाला होगा, उस पे बड़े बड़े स्टार भी, रुफायत भाद मुस्तफा कुछ लिख रहा है, तो वो कंटेंट टीम चैनल की लिख रही है कि क्या हो गया, एक चैनल हेड साहब कह रहे हैं हमारी एक्ट्रेस को कि ये क्या कर दिया, अरे क्या कर दिया, उसकी 8.9 की रेटिंग है IMDb पे यार, 12,000 वोट्स पे, वो मैंने खरीद के डाली है क्या. जिनके लिए जिनके लिए बनाई है वो 8.9 की रेटिंग दे रहे हैं, आप 5 लोगों को पसंद किया, तो अगेन अ न्यू फिनोमेना, अ न्यू फिनोमेना की अच्छा वेब सीरीज किसी ने बनाई इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के लिए. तो यह है कि आप चुप नहीं रह सकते हैं, आपको कुछ तो बोलना है. तो मतलब कि पुल पुल करना है ना, कि एक बंदे ने क्यों किस तरह तरक्की कर ली, हमने क्यों नहीं की, इसकी पहली की हो गई तो उसको जरा नीचे हम खींचते हैं, हम कैसे रह गए इसके पीछे. ये देखो वो पागल बैठे हुए हैं, वो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है वहां का, वहां 150 सब्सक्राइबर्स है उसके, वो पागल बैठे हैं उनकी कंटेंट टीम, अगर इतना बुरा था तो उन्होंने क्यों खरीदा इतने सारे पैसे दे के, और क्यों ऐसा सब कुछ हुआ. लेकिन हमारे लोगों को थोड़ा सा वो है, बट चलो खुश हो जाए सारा करके. देखो मैंने रिप्लाई नहीं किया आज तक इरास पे, नाया पे, मैविस ने किया था, मैंने कोई रिस्पॉन्स नहीं इसका किया, कुछ नहीं किया मैंने.
That's good. You're professional as it is. अच्छा, any details on your fourth film? क्या होने जा रहा है, क्या बनने जा रहा है, और is it too early to reveal something at all? मैं सब कुछ जो जो सवाल पूछेंगे मैं उसका जवाब दे दूंगा आपको खुल के। बताए बताए, तो क्या क्या व्हाट आर वी एक्सपेक्टिंग दिस टाइम? फोर्थ फिल्म थी, मैं अपनी फिल्म लिख रहा था यासिर के साथ और वो कर रहा था, तो ये मेरे पास आए वो शेरार मुनवर साहब, उन्होंने कहा कि ये जबरदस्त स्क्रिप्ट है, इसको पढ़े प्लीज आप कर लें। तो मैंने कहा जबरदस्त करते हैं इसको, मैंने पढ़ा, बहुत मोहसिन अली का स्क्रिप्ट था, बहुत अच्छा था। तो आई चेंज माई माइंड ओवर नाइट के, नहीं यार मैं अपनी फिल्म होल्ड कर लेता हूँ, ये वाली पहले करता हूँ, बिकॉज इट इज अ ब्रिलियंट स्क्रिप्ट, बहुत अच्छा स्क्रिप्ट है वो। फिर पत्नी, फिर हानिया गॉट ऑन बोर्ड एंड शेख साहब केम ऑन बोर्ड और सब कुछ ऑन था। फिर उनको पता नहीं, मुझे समझ नहीं आई सम रीजन, शेरार ने कहा भी मैं नहीं कर सकता। मैंने कहा अच्छा चलो नहीं करो, मैं प्रेशराइज किसी को नहीं कर सकता है, नो नो रीजन, वही तो लेके आया था मेरे पास, तो मैंने ना ऑफर की थी इन द फर्स्ट प्लेस ना कुछ था, बट खैर एनीवेज। ये फिर वी गॉट अली रहमान, हु इज अ ब्रिलियंट एक्टर, मैंने पहली फिल्म उसकी देखी थी सलाकिस्तान, उस जमाने से मैं उसको, हाँ बहुत जी, और उसका कैरेक्टर कितना मजे का था यार, वो ड्रगी सा होता है जो उसके ट्रबल एंड ऑल, तो उस वक्त से मुझे वो बड़ा पसंद था। तो अली रहमान केम ऑन बोर्ड, हानिया इज ब्रिलियंट, वो उस कैरेक्टर को जबरदस्त कर रही है। इस तीन फिल्मों से इसलिए डिफरेंट है, थोड़ा सा सोशल इशू पे है, ठीक है, right, not bad. So this is not a road trip. This is not a शाहरुख खान क्या है शादी लड़की भगा के ले जाऊंगा। This is a very well written social social issue और थोड़ा सा light mood में किया हुआ है इसको, but right. ultimately सारी movies जो हैं वो third act में जाके serious हो जाती हैं और अपना message देने के लिए, तो मजे का है। मुझे भी इस दफा जरा time ज़्यादा मिला treatment वगैरह करने के लिए, तो 16 days in, 16 दिन में 35 days में movie shoot कर लेता हूँ मैं, तो almost आधी हो गई। अब जैसे खुलेगा देखते हैं क्या हालात बनते हैं। So I'm really looking forward to something new for me as well. And you were very brave enough to shut down your production looking at the current scenario of the coronavirus which is happening. But there एक छोटा सा एक tension भी है, मैं देख रहा हूँ industry के अंदर कि यार ये सब बंद हो जाएगा, लोगों के जो income है खत्म हो जाएंगी, people won't be able to earn. What made, I mean, I'm hearing, it might not be true that productions have resumed. I am chup chup ke shooting booting ho rahi hai yahan wa left right center. क्या हो रहा है, किसकी production हो रही है बताओ, छापा मरवाते हैं छापा। मैंने सुना है कि production शुरू हो गई है हल्की फुल्की और छोटा मोटा काम शुरू हो गया, because bills have to be paid, spot boys have to be paid, we don't have a mechanism, we don't have unions and we don't have guilds to support the lower tier of the technical people, so us tarah se ye bhi zaruri hai and people have to earn. Are you affected by this immensely or are you going to wait it out or do you have any plans of resuming if it doesn't work out? I think we'll wait it out, obviously we're taking care of our staff, but ye hai ki bahut zyada risky, humne band bhi film ki thi government ke announce karne se pehle, humne 16th of march ko kar di thi, this before this got serious aur unhone kaha ki lockdown ki taraf jaye ya ye hai, humne pehle hi kar diya tha ki ek bande ke bhi hua to 100 bandon ko ho sakta hai, but we'll wait it out for sure. Abhi bahut risky hai aisi koi cheez karna aur आई थिंक टू फर्दर नोटिस इंडेफिनेट है इस वक्त, तो 2 महीना 3 महीना देखते हैं क्या हालात है, और अगर आपने बना भी ली फिल्म तो लगाएंगे कहाँ उसको, इतनी आप हाई रिस्क करके आप खत्म कर लें अपनी फिल्म को, उसकी डबिंग से भी करा के फिर सिनेमाज बंद हैं, जब खुलेंगे जब भी आहिस्ता आहिस्ता लोग आएंगे, आई डोंट थिंक वी आर एनी रश, एक दफ़ा गवर्नमेंट अलाउ कर जाए और उसका जायजा लेते हुए फिर हम करेंगे। एज फॉर डेली वेजेस इट्स वेरी टफ, बट देखो गवर्नमेंट ने कुछ सपोर्ट की है और हमसे भी नाम मांगे हैं, हमने भी लोगों के नाम दिए हैं, हमारी एसोसिएशन दोनों एसोसिएशन में टीवी और फिल्म में उनसे पूछा गया था और हमने अपने स्टाफ के और लोगों के नीडी लोगों के नाम और एनआईसी दिए और उनको मिले भी हैं पैसे, तो यह है कि एटलीस्ट देयर इज अ यू नो अगेन अ सिस्टम इन प्लेस, इट माइट नॉट बी आइडियल बट एटलीस्ट कुछ पता, हमारे पास भी कोई बहुत ज्यादा कोई सोने के फुट्टे नहीं दफनाए हुए गार्डन में या कोई हीरे जवाहरात नहीं है, बट यह है कि 1-2 महीने की सर्वाइवल की बात है तो थोड़ा सा बर्दाश्त कर लें इंशाल्लाह। अच्छा सही है, towards the ending if I ask you, you are part of the association and all that, and बहुत अभी मैंने recently देखा था couple of artists got together, couple of respected people got together and said कि जी हमारे payments फंसी हुई हैं, हमारी payments release नहीं हो रही हैं, एक circulation debt चल रहा है बहुत बड़ा, I don't know if you've unfortunately been part of it, there's a lag on payments, does it exist, why does it exist, how can we fix this, I mean, what can we do around to have a streamlined process? Yeah, just like you said, television ka hum jo hai na wo isi tarah chalta rahega and that's how it's going to be. What are your thoughts on that? It's a pretty one-sided relationship. It's a one-sided affair. One-sided. हाँ, TV channels के साथ. तो इसके बाद शायद मुझे काम ना मिले आपके इंटरव्यू के बाद.
ऐसे नहीं, आपको आपको काम मिलेगा, वो हमें पता है कि आपको काम मिलेगा 200%। तो ये है कि वन कॉन्ट्रैक्ट साइडेड होते हैं, और जब आप देखो ये पार्टनरशिप पार्टनरशिप नहीं है, ये होता है कि प्रोड्यूसर हमारा पार्टनर है और ये, और नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब आप एक बहुत अपने से हैवी वेट के साथ पार्टनरशिप नहीं कर सकते आप। तो अगर वो लेट करते हैं पेमेंट्स या कोई और ऐसी चीज होती है, तो आप अगर ऑल आउट बाहर जाएंगे और बोलेंगे भाई इसने मेरे पैसे रोक लिए और मैं केस कर दूंगा वो कर दूंगा, कहेंगे बेटा आ जाओ फिर बना लो आगे आगे ड्रामे हमारे लिए। तो इट इज वेरी वेरी वन साइडेड। ठीक है, जो टॉप थ्री पतागिरी वाला माहौल है, हाँ जो टॉप तीन चार चैनल्स हैं वो एटलीस्ट फिर इतने प्रोफेशनल जरूर हैं कि कुछ कुछ देते रहते हैं, नॉट व्हाट इज ड्यू, कि आपका लेट्स से 10 रुपए ड्यू है तो उसमें से चलो 3 रुपए दे दिए, कभी 4 रुपए दे दिए, तो गाड़ी चलती रहती है। ऐसा मेरे साथ तो माशाल्लाह माशाल्लाह एक्सपीरियंस ऐसा नहीं है कि 4 महीना 6 महीना पैसे ही ना कोई दे, बिल्कुल ही रोक दे। लोगों के साथ ऐसा भी हुआ है, टीयर टू चैनल्स के साथ ऐसा बिल्कुल हुआ है, और एसोसिएशन ने हेल्प भी किया है, कुछ लोगों के पैसे निकलवाए भी हैं। बट अगेन लाइक आई सेड इन ऑल ऑनेस्टी, चक्कर ये है कि आप वन साइडेड है तो आप बहुत ज्यादा कर नहीं सकते। हाँ वो मूवी देख याद है तुम्हें, नेटवर्क, एक कोई पागल निकलेगा जिसका सर फिरेगा बंदे का, और वो किसी दिन एक दिन ऐसे किसी इंटरव्यू में जो है ना सब बोल देगा शायद वो मैं ही हूँ बट ये किसी किसी एक दिन किसी का मीटर घूमना है और उसने कहना इनफ, और ये होगा बढ़िया कि इट्स अ टफ जॉब, लोगों को बड़ा ग्लैमरस लगता है और जबरदस्त लगता है, बट जब आपके करोड़ों रुपए और इतने पैसे फंसे रहते हैं और मिलते हैं ओवर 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 ईयर्स एंड ईयर्स, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है आपको अगला प्रोजेक्ट करना और ऐसा करना। पर अगेन हमेशा कोई ना कोई एक अल्लाह या कोई ना कोई एंजल भेजता है, इधर से नहीं तो उधर से कवर हो जाता है, कभी फिल्म चल जाती है, फिर नहीं से होता कोई एड मिल जाता है, एकदम से टीवी सी आ जाता है, तो वो कैश फ्लो बना रहता है, और वही है कि वो बात अब तक बनी हुई है कि कुछ ना कुछ वे आउट मिल जाता है। बट आई होप अगर कोई ये देख रहा है और जो बहुत ही बुरे हालात में है, इन द सेंस के जिसको मिल ही नहीं रहे पैसे, मैंने तो कहा ना कि हमें फिर 2-3 रुपया मिल जाता है 10 में से, हाँ सही है, नहीं मिल रहे तो इस शो के हवाले से यूपीए को कॉन्टैक्ट करें, अपना प्रॉपर एजेंट के साथ फाइल करें चीजें, देयर इज एक्शन टेकन। ऐसा नहीं है कि वो सोते रहते हैं या बैठ जाते हैं, वो कुछ ना कुछ जरूर करते हैं, ये प्रेशर टैक्टिक्स होती हैं। अब ये होता है और जान पहचान से करवा लेते काम, इट्स अ टफ इंडस्ट्री, बट क्या है कि इसी ने अभी तक हमें 17-18 साल मुझे हो गए, तो ये है कि आई विल ऑब्वियसली कंटिन्यू वर्किंग इन दिस इंडस्ट्री। हर इंडस्ट्री में मसले हैं, आप इंडेंटिंग एसोसिएशन जाएं, आप कैटल फार्मिंग में जाएं, उनके अलग मसले हैं, हमारा ये मसला है, बिल्कुल ठीक है, लाइक इट्स नॉट आउट ऑफ द ऑर्डिनरी, इट्स नॉट आउट ऑफ द ऑर्डिनरी, राइट। नहीं फेयर एनफ, आई थिंक दैट्स अ वेरी प्रैक्टिकल अप्रोच टू व्हाट। सवाल आपसे, क्योंकि मैं आपको बड़ा सियाना आदमी मानता हूँ और आप ब्लंट भी हैं, बट टू अ वेरी रिस्पेक्टेबल एक्सटेंट, आप हमेशा अपनी गलती मानते हैं कि भाई मेरी गलती से ये मैंने सीखा, ये क्या है अगला सवाल ऐसे करके, ये भी बड़ी बात होती है, यहाँ तो कोई गलती मानता नहीं है कभी भी, ना चले फिल्म किसी की तो वो कहता है मुझे डिस्ट्रीब्यूटर ने मरवा दिया, मुझे दूसरी पार्टी ने सारे शोज खरीद लिए थे, सीटें सारी खरीद ली थी, दुनिया भर के मसले एक्सेप्ट फॉर योर ओन मिस्टेक योर ओन फॉल्ट। तो वो ये है कि आप देखें हर एक का एक ही सवाल और एक वो होता है कि आगे कॉन्टेंट जा रहा है सारा का सारा स्ट्रीमिंग पे और डिजिटल पे जा रहा है, SVOD OTT के ऊपर जा रहा है, ठीक है। आपको क्या लगता है क्या होना है? देखो टीवी फिल्म आपके मेरे लिए हमारे लिए बहुत बड़ी चीज़ है, हमारे लिए ये फिनोमेना खुला है, हम सुबह से रात यही बात करते रहते हैं, कोई 9-24 बंदा साथ आके बैठे ना तो वो परेशान हो जाए कि यार ये बातें ही ये करते हैं सिर्फ सारा वक्त, तो बहुत 42% ये टिमकाना मावरा ने फिल्म छोड़ दी, उसने वहां पकड़ ली, दुनिया में यही बातें करते रहते हैं सारा, ठीक है। तो अब जो डिजिटल पे जा रहा है उस पर मेरा सवाल ये है कि डिजिटल पे जा रहा तो जरूरी है, प्लेटफॉर्म का है, अब हर बंदा तो नेटफ्लिक्स तो नहीं आपके दरवाजे खोल के बैठा हुआ कि आए ना सर आप ही का तो इंतजार कर रहे थे पाकिस्तानी प्रोड्यूसर, उनके बाद कोरियंस और चाइनीज और एक से एक स्पेनिश और कौन से लोग पड़े हुए हैं, वी आर ऑल्सो ट्राइंग एंड इंशाल्लाह विल गेट देयर, जहाँ इतना काम किया वहाँ भी पहुंचेंगे, बस स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म ही नहीं है। तो जो डिजिटल आप बनाना चाहते हैं, मैं बनाना चाहता हूँ, किसको देंगे, हम कहाँ चलाएंगे, यूट्यूब पे चार आने नहीं बनते, मेरे 65 मिलियन व्यूज हैं और कसम से चार आने नहीं बनते यूट्यूब पे, बिकॉज वो CPM बहुत लो है। तो आप बताएं, आप मुझे बताएं राफे राजदी, कि हम डिजिटल का कंटेंट जो बना रहे हैं वो कहाँ डिप्लॉय करें? तो मैं आपके सामने बैठा हूँ, मुझे भी कोई उम्मीदें थी, मेरे भी कोई ख्वाहिशें थी बनाने की, मैं भी थोड़ा सा चुप करके बैठ गया, मैंने बोला जब माहौल बेहतर होगा, जब प्रोड्यूसर्स के लिए थोड़ा सा एक इंडिकेशन आएगी तो मे बी द टाइम इज राइट। बट यस, बताओ राफे जो वेब सीरीज करना चाहता था, उन हीरोइनों की शादियां भी हो गई, उनके आगे बच्चे बच्चे भी हो जाएंगे अगली जनरेशन आ जाएगी,
आज कोइंसिडेंटली मेरा फेसबुक का मेमोरी खुला तो मुझे सारे वो पूरी पुरानी मेमोरीज साल पुरानी याद आ रही है, इस आर्टिस्ट के साथ, उस आर्टिस्ट के साथ, ये डायरेक्टर वो डायरेक्टर, पता नहीं. मैंने बोला यार इट कम्स बैक अगेन एंड अगेन, बट नो, ऑन ऑन अ वेरी रियलिस्टिक लेवल आई एम अ विक्टिम ऑफ दैट एंड आई ट्राइड सर. आई हैव फुल कॉन्फिडेंस इन यू कि आप बना लोगे और बहुत अच्छा बनाओगे. चलाएंगे उसको, ये प्रॉब्लम है और ये हम सबके साथ है. रोज एक आइडिया आता है यार ये वेब सीरीज बड़ी अच्छी होगी, लेकिन उसको किसके लिए बनाएं और कहाँ वो चलेगी, कहाँ जाके वो. तो अनफॉर्चुनेटली यूट्यूब इज ऑल वी हैव, तो आप यूट्यूब पे चलाएं और वहां से वो 100 डॉलर मिलेंगे वो रखें, उसके आप जाके बिरयानी बिरयानी खाएं और वो करें. बट आई होप माय लास्ट थिंग इज अनलेस यू हैव मोर क्वेश्चंस, आई होप पाकिस्तानीज कम अप विद देयर ओन प्लेटफॉर्म्स. हमारे पास बड़े बड़े टेलकोस हैं, बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल्स हैं जिनके पास रिसोर्सेज हैं, सब्सक्राइबर बेस ऑलरेडी है उनके पास, टेलको कंपनीज के पास ऑलरेडी मोबाइल सब्सक्राइबर्स हैं. ऑल दे हैव टू डू इज जस्ट एक्वायर कंटेंट. तो आई विश कोई ना कोई करे, हमारे पास रिसोर्सेज होती तो हम जरूर आज शुरू कर देते ये काम. बट यू नो अ प्रॉपर स्ट्रीमिंग एक नहीं 5 होने चाहिए ताकि आगे जहाँ दुनिया जा रही है बिकॉज ऑफ कन्वीनियंस कि अपने फोन पे आप देख सकते हैं कोई भी फिल्म कोई भी सीरीज, और 100-150 रुपए का आप वो रखें, एवरीबडी कैन अफोर्ड इट. बहुत पोटेंशियल है यहाँ पर. तो यहाँ पर आई थिंक अभी ये भी गवर्नमेंट को हम कह रहे थे, बट इट्स अ वेरी प्राइवेट सेक्टर अफेयर कि ये स्ट्रीमिंग सर्विसेज होना है, इसमें गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती. नहीं तो इस वक्त आई मीन हाँ ठीक है, गवर्नमेंट राइट नाउ इज यू नो इन अ डिफरेंट फ्रेम ऑफ माइंड, बट यू नो होपफुली इट गेट्स बेटर एंड ऑल दैट. आई थिंक आई हैव कवर्ड लॉट्स ऑफ थिंग्स विद यू एंड यू हैव बीन वेरी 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 प्रोफेशनल इन आंसरिंग एवरीथिंग, इवन दो आई एम वेरी ओपन अबाउट टॉकिंग अबाउट लॉट्स ऑफ थिंग्स, बट बिल्कुल सही रिस्पॉन्सेज मिले. एंड क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा, वही वाली बात है कि चलो काम बंद कर देंगे, अल्लाह ताला है कुछ और दे देगा काम, एक चीज बंद होती है दूसरी शुरू हो जाती है. पर मतलब कोई ऐसा नहीं है, जो आपने सवाल पूछे उसका मैंने सच से इसी जवाब दिया है. आप कुछ और भी मेरे से जब भी पूछेंगे उसका भी मैं सही दूंगा ऑफ और ऑन द रिकॉर्ड. तो ये है कि जो है वो है. एक चीज है, एक आखिरी चीज पूछूंगा. You are very mashallah, you know, good in relationships with lots and lots of artists. I mean, you've had a very, very good history. Not many people are blessed in their relationships and they have a very tough time in dealing with artists and, you know, have being exposed to artist tantrums on sets and everything. Aap kabhi victim hoi? I mean, I don't know. Ho sakta hai maine kabhi dekha ho, maine suna ho, lekin there are troubling times where artists give a lot of hard time to the production sets. Have you ever experienced it? Ya kuch aapne dekha hai, suna hai? Is tarah ki cheez. Again, नहीं बोलूंगा, इन माय 17 इयर्स मुझे आज तक एक आर्टिस्ट ने भी तंग नहीं किया, एक नहीं. और वो तंग वो वाला लेवल तंग होता है कि आपका शूट जेपर्टाइज हो जाए और आप मतलब मुश्किल हो जाए रोज शूट पे जाके कहें यार मैं क्या कर रहा हूँ. ऐसा नहीं हुआ, थोड़ी बहुत टाइमिंग से ऊपर नीचे चीजें हो जाती है, थोड़ी बहुत जो बहुत नॉर्मल चीज है, उसका सोल्यूशन ऐसे हो जाता है फौरन के फौरन. कैसे आपका खाने का प्रॉब्लम है, इनका खाने का प्रॉब्लम सॉल्व करो, आपका पेमेंट का प्रॉब्लम है, पेमेंट का प्रॉब्लम सॉल्व करो. तो आई थिंक ज्यादातर इश्यूज सॉल्व हो जाते हैं अगर आप ईगो को बीच में ना लाएं. अगर आप ये सोचेंगे कि ये 23 साल की बच्ची है और ये मुझे समझा रही है या मेरे से डिमांड कर रही है चीजें, और आप ईगो के बीच में लाएंगे, प्रॉब्लम कभी सॉल्व नहीं होगा, कभी भी. आप और एटीट्यूड देंगे उसको वो और डिफिकल्ट होगी आपके साथ, या होगा, नॉट टू साउंड सेक्सिस्ट, लड़के के साथ भी वो करो. तो आई थिंक ना आपको कोई थल्ले लगना है या वो करना है, ना आपको ऊपर से आना है कि मैं प्रोड्यूसर हूँ. आप नॉर्मल जिस तरह आपकी मेरा रिलेशनशिप है, आप मेरे साथ काम करेंगे वैसे ही रहेगा. आई थिंक दिस इज और लक, आई हैव बीन लकी ऑल्सो. It's not me, I think it's mostly them, कि जो भी काम किया है मेरे साथ उन्होंने मुझे तंग बिल्कुल भी नहीं किया, किसी हवाले से नहीं किया. And I'll work with them again anytime. और I hope वो भी शायद काम. That's fantastic. I mean that's the relationship. I think any fruitful for any producer, any actor, any director out there. And I am तो आपका काम देखता भी हूँ, and I've always been fond of it. कि the risks that you take and the way you come up with everything is pretty amazing. और डिजिटल भी इंशाल्लाह हमारा चलेगा. एंड इफ पीपल लाइक यू आर पार्ट ऑफ द यू नो फिल्म प्रोड्यूसर एसोसिएशन एंड यूनाइटेड प्रोड्यूसर एसोसिएशन, देन वी कैन ओनली विश एंड होप फॉर गुड थिंग्स टू कम फॉरवर्ड. एंड आई होप के यंग लोगों को भी और भी चांस मिले टू गो फॉरवर्ड. बट ऑन दैट नोट वजाहत, आपके साथ दोस्ती भी है और प्रोफेशनल रिलेशनशिप भी है, आई थिंक यू शुड कम बैक टू बोथ द एसोसिएशंस. जब तक आप थे, ये वाला पढ़ा लिखा पॉइंट ऑफ व्यू और एक अपोजिंग पॉइंट ऑफ व्यू बड़ा जरूरी है, वरना हम सब समझेंगे कि हम ही सही कर रहे हैं और हम ही सही हैं और जो बातें कर रहे हैं. अपनी आवाज सुन के आप तालियां बजाते हैं ना, सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन ही होती रहेगी. तो आई थिंक यू शुड बी पार्ट ऑफ इट, यू विल बी वेरी इनकरेज. मैं तो हूं ना आपके साथ, एटलीस्ट आओ. इतना ज्यादा मीटिंग नहीं होती, इतना टाइम नहीं लगता, बट आओ एंड गिव अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव. डिफरेंट पर्सपेक्टिव बहुत जरूरी है,
हर चीज के अंदर और वो आपके पास है तो आओ और आगे बताओ उसी पर्सपेक्टिव पे एक दफा हो जाता नहीं आई व्हाई वुडंट आई ऑब्वियसली यू आर पार्ट ऑफ इट इफ इट हैपेंस व्हाई नॉट आई वुड लव टू बी पार्ट ऑफ एनी एसोसिएशन व्हिच ग्रोस टुवर्ड्स एंड आई बिलीव दैट टू यू यू नो यू आर पार्ट ऑफ इट सो विल सी हाउ दैट वर्क्स इफ इट हैज मेंट टू हैपन थैंक यू सो मच नहीं थैंक यू सो मच वंस अगेन एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू वेरी पॉजिटिव टाइम ये बहुत ही मुश्किल से टाइम आ गया है सब जो है फंस गए हैं और कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं बट इट्स फॉर द बेस्ट एंड वी विल रिकवर ऑन वे टू ग्रेट थिंग्स थैंक यू वजाहत फॉर बीइंग पार्ट ऑफ बिहाइंड द कर्टन आई रियली अप्रिशिएट यू गिव इट टाइम यू गिव इट योर 100% एंड वी विल डेफिनेटली बी इन टच वी आर इन टच एंड आई लुक फॉरवर्ड टू योर फिल्म्स एंड प्रोडक्शंस कमिंग इन द नियर फ्यूचर थैंक यू सो मच थैंक यू राफ़ी Okay.